लोग दोस्तों भी सुबह का टाइम हो रहा है, मैं सो के उठ चुका हूँ। चलते हैं और आपको दिखाते हैं गाइस सुबह का टाइम कैसा हो रहा है, कितना मस्त मौसम हो रहा है। गाइस देख सकते हो सुबह का टाइम कितनी मस्त हवा चल रही है और मौसम भी बहुत तगड़ा हो रहा है। गाइस हम अपनी दुकान पर भी बैठे हुए हैं। अब चलते हैं यहाँ पर, घुमाते हैं गाँव का एरिया। अरे देख सकते हो सुबह का समय हो रहा है। यहाँ पर बादल भी छाया हुआ है। क्योंकि बारिश होने की संभावना है, इसीलिए बादल भी छाया हुआ। हवा भी खूब अच्छी चल रही, सोने में आज रात में मज़ा बहुत तगड़ा आया।